अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम लोग बनाएंगे कोरियन चिकन। लेकिन इसमें कोरियन चिकन में हम लोग जो नट्स डालना चाहिए, पीनट्स, तो हम लोग पीनट यूज नहीं करेंगे। विदाउट पीनट के ऊपर में बनाएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इसका रेसिपी। और ये बहुत बेहतरीन टेस्ट है इंशाल्लाह। तो दोस्तों अभी हम लोग चिकन ब्रेस्ट को कट किए और इसमें अंडा और हम लोग कॉर्नफ्लावर, सॉल्ट, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा मैदा डाल के इसका मैग्नेट करके यानी कि बैटर बना के ऑलरेडी रेडी कर चुके हैं। आप देख सकते हैं इंशाल्लाह। तो इसको हम लोग को बस रख देना है, थोड़ी देर के बाद में इसको फ्राई करना है। तो हम लोग मिशन प्लाई के लिए सैलरी चॉप किए हैं, जिंजर चॉप, गार्लिक चॉप और हमारा स्प्रिंग ऑनियन चॉप। और सिसमी सीड्स हम लोग फ्राई करके लिए हैं गार्निश के लिए। तो अभी हम लोग सॉस मिलाएंगे। हम लोग चिल्ली सॉस लिए हैं, वेनिगर, टमाटो केचप, ब्लैक पेपर, वेस्टर सॉस, सॉल्ट और ब्राउन शुगर। तो हम लोग दोस्तों टमाटो पेस्ट हम लोग यूज करेंगे। तो हम लोग इसलिए टमाटो पेस्ट यूज करेंगे, हम लोग कलर का हल्का सा यूज करे हैं, रेड कलर। और हम लोग सोया सॉस भी लिए हैं। तो दोस्तों हम लोग ऑलरेडी बोल में टमाटो पेस्ट डाल दिए हैं, 2 टेबल स्पून। हम लोग 1 टीस्पून ब्लैक पेपर डाले। और हम लोग दोस्तों 1 टीस्पून से 1 टेबल स्पून ब्राउन शुगर, टमाटो केचप 2 टेबल स्पून, वेनिगर 3 टेबल स्पून, व्हाइट वेनिगर। और हम लोग चिल्ली सॉस यूज कर रहे हैं 1 टेबल स्पून, क्योंकि हम लोग अरब में बना रहे हैं तो हमको ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाना है। तो ये वेस्टेड सॉस 1 टेबल स्पून। सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से आप यूज कीजिए। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हम लोग इसमें सोया सॉस भी डाले थे। ठीक है, तो हमारा अभी चिकन फ्राई करेंगे। हम लोग का ऑयल गर्म हो चुका है। तो हम लोग वन बाय एक एक करके क्या मालूम अच्छे से चिकन फ्राई करके निकाल लेना है। दोस्तों चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना। आप लोग को अच्छा लगे तो वीडियो अपने दोस्तों के साथ ही शेयर करना। तो दोस्तों हम लोग चिकन उधर फ्राई हो रहा है और हम लोग इधर इसका सॉस बना लेते हैं। तो हमारा फ्राई पैन ऑलरेडी गर्म हो चुका है। हम लोग इसमें ऑयल 2 टेबल स्पून ऐड किए। अब हम लोग गर्म ऑयल होने के बाद में हम लोग अभी ऐड करेंगे इसमें जिंजर, गार्लिक, सैलरी जो चॉप करके रखे थे। लेकिन आपको दोस्तों बता देता हूँ, क्योंकि मालूम कुछ सॉस बना, पहले सॉस बना के रख लेते हैं। और कोरियर चिली चिकन में क्या मालूम है, आदमी बस फ्राई करते हैं चिकन, 2-3 टेबल स्पून सॉस डाल के बोल में मिक्स करके ही प्लेट में रख देते हैं। इस तरह भी आप बना सकते हैं, लेकिन हम लोग पूरा ऑलरेडी तड़का मार के जो तरीका है बनाने का, हम लोग इस तरह बना रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग का चिकन फ्राई हो रहा है।
तो दोस्तों यहाँ हम लोग सोया सॉस थोड़ा सा यूज करेंगे, जो 1 टेबल स्पून। और हम लोग थोड़ा से वाटर जो गर्म है, आपके पास चिकन स्टॉक है तो आप चिकन स्टॉक यूज कीजिए, वेजिटेबल स्टॉक है तो स्टॉक कोई भी यूज कीजिए, लेकिन हम लोग हॉट यानी कि प्लेन वाटर यूज कर रहे हैं। तो अभी हम लोग इसमें जो चिकन फ्राई हुआ था हम लोग का चिकन, उसको निकाल रहे हैं, हो गया है ऑलरेडी फ्राई। तो दोस्तों जो हम लोग बोल में सॉस मिक्स किए थे, वो सॉस ऑलरेडी हम लोग ऐड कर दिए। अब इसको मिक्स करना है और ये थोड़ा पकेगा जिस घड़ी, तो फिर हम लोग इसमें ऐड करेंगे चिकन। दोस्तों ये हम लोग स्प्रिंग ऑनियन जो चॉप करके रखे थे उसको हल्का सा ऐड किए, गार्निश में भी यूज करेंगे हम। तो दोस्तों हम लोग चिकन ऑलरेडी ऐड कर रहे हैं सॉस पे, अब इसको अच्छे से ड्राई करना है। अच्छे से इसको ड्राई कर लेना है। इंशाल्लाह दोस्तों हम लोग फिर एक अच्छी रेसिपी के साथ में, एक वीडियो के साथ में फिर अपलोड करेंगे एक रेसिपी। और दोस्तों अभी ये ड्राई हो चुका है, हम लोग इसमें सिसमी सीड्स ऐड करेंगे और हम लोग का जो स्प्रिंग ऑनियन है उसको ऐड करेंगे। तो हमारा कोरियर चिली चिकन रेडी हो चुका है। दोस्तों आप भी ट्राई कीजिए, और कोई भी आपको डाउट है इंशाल्लाह हमको कमेंट कीजिए, इसका रिप्लाई करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।